दोस्तों आज हम आपको नेचर से जुड़े कुछ रोचक फैक्ट्स बताने जा रहे हैं। आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फैक्ट नंबर 1, आज से 30 करोड़ साल पहले धरती पर जीवाणु नहीं थे और उस समय के पेड़ बहुत लंबे हुआ करते थे। फैक्ट नंबर 2, जलवायु परिवर्तन के कारण दुनिया पर कितना बड़ा खतरा मंडरा रहा है, इसे आप इस बात से समझ सकते हैं कि आज हमारे वातावरण में उससे कहीं ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है जितना कि पिछले 8 लाख वर्षों में कभी भी किसी भी समय नहीं रहा। सहारा रेगिस्तान दुनिया का सबसे गर्म और सबसे बड़ा रेगिस्तान है, लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि 18 फरवरी सन 1979 में इस रेगिस्तान में लगभग 30 मिनट तक बर्फ गिरी थी।